એલબી સવાણી એકેડમી વેસુ દ્વારા 14 ફેબ્રુઆરી વેલેન્ટાઇન્સ ડે ની ઉજવણી બદલે પુલવામા અટેક શહીદો કારગિલ ચોક જય શ્રદ્ધાંજલિ આપવામાં આવી પુલવામા હુમલા 14 ફેબ્રુઆરી 2019 ના રોજ થયો હતો જે આજે આતંકવાદી હુમલાની 6ઠ્ઠી વર્ષી છે 5 વર્ષ પહેલા આ દિવસે આપણા ટીવી સ્ક્રીન પર ચાલે CRPF અધિકારીઓની શહીદીના સમાચારે દેશને હચમચાવી નાખ્યા હતા પુલવામા આતંકી હુમલામાં શહીદ થયેલા દેશના વીર જવાનોને શ્રદ્ધાંજલિ આપીએ છીએ વેસુ સ્થિત એલપી સવાણી એકેડમી શાળાના વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા 14 ફેબ્રુઆરીના રોજ યુવાધન જ્યારે વેલેન્ટાઇન્સ ડેની ઉજવણી કરી રહ્યો હતો ત્યારે શાળાના વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા એક અનોખી ઉજવણી કરવામાં આવી જેમાં પુલવામા અટેક દરમિયાન 14 ફેબ્રુઆરી 2019 ના રોજ થયેલ આતંકી હુમલાથી શહીદ થયેલા अपना चालीस शहीद जवानों ने याद करी तेमने श्रद्धांजलि आप सुप्रभात मैं नेहा सिंह एलपी सवानी इंग्लिश मीडियम स्कूल से आज उपस्थित हूँ अपने सभी विद्यार्थी और टीचर्स के साथ में अपने शहीदों को होमेज पे करने के लिए आज ही के दिन पाँच साल पहले पुलवामा अटैक में वो उन शहीद हो गए थे उनको याद करते हुए आज हम सब यहाँ प्रेजेंट हैं उपस्थित हैं बच्चों को आप यहाँ पर लाए हैं आप बच्चों को क्या समझाना चाहते हैं उन्हें मैं ये समझाना चाहती हूँ कि जो वो बहुत ही अपने भारत के लिए अपने कंट्री के लिए हमेशा खड़े रहते हैं कुछ भी होता है कैसी भी स्थिति होती है एक ऑर्डर से वो आ जाते हैं इसलिए हमें भी उनकी तरह बनना चाहिए और उनको रिस्पेक्ट देना चाहिए कैसे वो लड़ते हैं कैसे वो अपने देश की सुरक्षा करते हैं हम सो रहे होते हैं पर तो भी वो आधी रात को भी जागते हुए रहते हैं तो इसी वजह से आज हम यहाँ पर आए हैं अपने हीरो को याद करते हुए उनको श्रद्धांजलि देने के लिए कितने बच्चों के साथ आप यहाँ पर आज शहीद दिवस मनाने आए हैं ऑलमोस्ट हमारे पास अभी फिलहाल में सत्तर बच्चे हैं जो यहाँ पे आए हैं होम पे करने के लिए और ये आज वैलेंटाइन डे है आपने शहीद दिवस मनाना ही क्यों समझा वैलेंटाइन डे uh, मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा नहीं है वो आज है कल नहीं है लेकिन हमारे जो शहीद हैं वो हमारे साथ हमेशा रहते हैं इसलिए वी हैव टू बी हियर फॉर देम वी हैव टू बी प्रेजेंटेड आप बच्चे को क्या संदेश देना चाहेंगे संदेश यही है जैसे वो हमारे साथ हमेशा खड़े रहते हैं वैसे हाथ में हाथ मिला के हमें भी उनके जैसा बनना चाहिए और उनके जैसा काम करते रहना चाहिए